वेलकम टू आर्यन के ब्लॉग्स। क्या आप एक क्रिएटिव प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं और आपको चाहिए सही साउंड्स एंड म्यूजिक? तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। मैं एक वेबसाइट बताऊंगा जिसमें आपको हर तरह के साउंड्स और इफेक्ट्स मिलेंगे। और आपको चाहिए बैकग्राउंड म्यूजिक या एंटरटेनमेंट इफेक्ट्स या नेचुरल साउंड, तो आपके लिए बिल्कुल फ्री है और वहाँ से आप क्लियरली डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए मैं इसको सर्च करता हूँ गूगल पे, जिसका नाम है myinstance.com, जिसमें कि आप अगर क्लिक करते हो तो ये वेबसाइट ओपन हो गई और यहाँ से मल्टीपल साउंड्स हैं, वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। जो भी अभी ट्रेंडिंग है इंडिया में वो सारा करना है हमें। और उसके बाद यहाँ से डाउनलोड MP3 का लिंक आ जाएगा। थैंक यू दोस्तों, सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज़। थैंक यू।